एबे आसुची सबुठु बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ भयंकर खबर जहाँकि भारत पई बड़ विपद जलवायु परिवर्तन आग को आसीपे अधिक महाबात्या माड़ी आसब 3 मीटर अधिक उच्चर जुआर। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं आजिर ताजा खबर तेज यहाँ नहीं संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन पाई वीडियो को शेष पर्यटन देखंतु ता पूर्व ए वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे जलवायु परिवर्तन सारा विश्व पई आतंकर कारण पालट दिया बेले यह भारत पई विपदर कारण साजी पारे बोली वैज्ञानिक माने सतर्क करई दैछंती। आग को अधिक महाबात्या आसीबार यथेष्ट संभावना थिबा नै सतर्क कराई दैछंती पानीपाग विज्ञानी और विशेषज्ञ। ब्रिटेन स्थित ब्रिस्टल विश्वविद्यालय गवेषक एने जारी करिथवा तथ्य स्पष्ट करुछि जे आग को भारत में एकाधिक महाबात्या हेबार यथेष्ट संभावना रही। 2020 रे सृष्टि होइथवा सुर साइक्लोन आम्फान उपरे गवेषणा करी एही तथ्य जारी करिसंती ब्रिटेन रो गवेषक। से तांको तथ्य सम्मिलित रिपोर्ट रे उल्लेख करिसंती जे सारा दक्षिण एशिया रे महाबात्या आम्फान सर्वाधिक क्षति घटाइथिला। जलवायु परिवर्तन हेतु समुद्र पतन रे वृद्धि घटिबो। क्लाइमेट रेजिलियंस एंड सस्टेनेबिलिटी जर्नाल प्रकाशित रिपोर्ट रे स्पष्ट भाव उल्लेख कर बर्तमान जेपरी ग्रीन हाउस गैस निर्गत होउची से अनुसायी जदि आगामी दिन में जारी रहे तेबे भारत जनसंख्यार 2.5 गुण अर्थात 300 कोटी अधिक लोक बन्यार शिकार होगा संभावना रही। दक्षिण एशिया साधारणतः जलवायु परिवर्तन ठारू जहाँकि सबुठारू स्पर्शकतार इलाका भाव विवेचित जोठिकी महाबात्या बारंबार परिलक्षित होइछे। विश्व तापायन 2 ରୁ 1.5 डिग्री को ह्रास करने घोषणानामा जारी कर तार सठिक कार्यकारिता नहीं संशय सृष्टि होइछे। तेबे उभय बांग्लादेश और भारत में यह परिवर्तन यथेष्ट प्रभाव पड़िबो। समुद्र रे 3 मीटर अधिक उच्चतार जुआर माड़ी आसबार यथेष्ट संभावना थिबा नै एही तथ्य स्पष्ट भाव उल्लेख करा जायछि। तेबे सूचनायोग्य जे 1999 मसीहा अक्टोबर 29 रे सृष्टि होइतवा महाबात्यार तांडव एबे भी लोकंक मनरू लेभि नाही। एथिरे ओडिशार व्यापक क्षयक्षति घटिथिला। तेबे एथिरे प्रथम बड़ खबर जहाँकि माड़ी आसुछि महाबात्या। तेबे आगको याको नै नुआ अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु।